तो क्या हाल है भाइयों, ये हमारे पास एक एम्पलीफायर आई है। इसमें दिक्कत आ रही है, साउंड एक तो कम है, बहुत ही कम साउंड है और आवाज़ फट भी रही है। हमने इसको चेक करा हुआ है तो दिक्कत जो है हमारे इस बोर्ड में आ रही है, इस वाले में बेस टेबल बोर्ड में दिक्कत आ रही है। इसको हम अभी आपको चला के दिखाते हैं क्या दिक्कत आ रही है इसमें। ये इसकी 50% आवाज़ है, इतनी बेकार आवाज़ आ रही है, बहुत कम आवाज़ आ रही है। तो इसको इधर देखिए, लगा जरा इसमें। मैं अभी जहाँ पर दिक्कत आ रही है मैं वहाँ पर एक जंपर मार के दिखाता हूँ, फिर देखना इसकी आवाज़ कैसे चेंज हो जाती है एकदम से। तो यही है इसमें दिक्कत, एक बेस टेबल बोर्ड में जो पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है वहाँ से एक रेजिस्टेंस लगी होती है, वो ख़राब हो गई है। एक नहीं, मैं दोनों के दोनों चेंज करूँगा इसमें से, फिर दिखाता हूँ इसकी आवाज़। मैंने आपको जंपर मार के भी दिखा दिया है, लगा लेता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको। ये एम्पलीफायर का काफ़ी पुराना मॉडल है। यहाँ पर दो ट्रांसफर देखने के लिए मिल जाते हैं, एक पावर का है, ये स्पीकर के आउटपुट का है। इसमें सारी चीज़ अलग अलग मिल जाती है। यहाँ पर हमें पावर सप्लाई सेक्शन अलग है, ड्राइवर सेक्शन अलग है, ट्रांजिस्टर अलग लगे हुए हैं। इसमें 5-6 माइक लग जाती हैं। काफ़ी पुराना मॉडल है। अब तो जो आ रहे हैं एक सिंगल चैनल होता है। इस एम्पलीफायर में हमें 8 ट्रांजिस्टर देखने को मिल जाते हैं, 4 इस तरफ और 4 उस तरफ। हमने इसकी दोनों रजिस्टेंस बदल ली हैं। चलिए इसकी आवाज़ टेस्ट कराते हैं आपको। अभी हमारी एम्पलीफायर बिल्कुल ठीक हो चुकी है, जितनी आवाज़ पहले थी सेम उतनी आवाज़ आ रही है। काफ़ी अच्छी आवाज़ हो गई है। थोड़ी सी 2 कंपोनेंट के चक्कर में पूरी एम्पलीफायर बेकार हो गई थी, हमने दोनों लगा दी हैं। ये एम्पलीफायर पूरी कंप्लीट हो चुकी है। तो ठीक है भाई, हमने एम्पलीफायर पूरी कंप्लीट कर दी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।